Kunal, please pick up the phone. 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 लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करके बताओ आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इसलिए अच्छा लगा, या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इसलिए अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप ऐसा कौन सा रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप अपने कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इसे जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद वर्जन आता है उसे ऑल सेलेक्ट कर लेना। तो उसका फायदा रहता है कि जब वीडियो डालते हैं तब आपसे वीडियो पहुँच जाता है, यानी कि अगर मैं सरल आसान बनाऊँ तो आपको पता चल जाता है।